सो हे गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू वीडियो। और आज के इस वीडियो में आप लोग को बताने वाला हूँ कि अगर आप लोग की बाइक भी बहुत अजीब सी आवाज़ कर रही है चलाते वक्त, जब आप धीरे चलाते हो, धीरे स्पीड में चलाते हो, तो आपको ऐसा लगता है कि कुछ ब्लास्ट किया है बाइक में। छोटे मोटे ब्लास्ट साउंड होती है, जैसे कि आप लोग को लगा कोई पटाखा फूटा, जैसे कि इंजन में आप लोग को लगा कि कोई पटाखा फूटने की साउंड आई, या फिर कुछ ब्लास्ट हुआ, छोटा सा ब्लास्ट हुआ। तो आज मैं आप लोग को पूरा इसमें बताने वाला हूँ कि आपके साथ ऐसा हो क्यों रहा है और आपको ऐसा सॉल्व कैसे करना है। तो प्लीज़ वीडियो में एंड तक वीडियो चलेगी। वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। चलिए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। सो गाइस, सबसे पहले थोड़ा डलनेस है वीडियो में, इसलिए सो सॉरी, क्योंकि ये वीडियो मैं थोड़ा रात में शूट कर रहा हूँ, दिन में टाइम नहीं मिला था। तो सबसे पहले मैं आप लोग को बता दूँ, अगर आप लोग जैसे कि बाइक चला रहे हो, आप लोग धीरे धीरे थ्रॉटल ले रहे हो, धीरे धीरे ले रहे हो, उसके बाद आप लोग में हल्की सी ब्लास्ट की साउंड आती है, हल्का से मतलब कि ठक से साउंड आती है कि आप लोग को लगता है ये इंजन से आई है या फिर साइलेंसर से आई है। तो मैं आप लोग को बताऊँगा वो असली में आ कहाँ से रही है, क्योंकि वो प्रॉब्लम का सोल्यूशन जल्दी से मैकेनिक को भी नहीं मिलता है, जिसके कारण हम लोग परेशान रहते हैं हमेशा कि ये किस प्रॉब्लम का सोल्यूशन है क्या। तो सबसे पहले मैं आप लोग बता दूँ, ये प्रॉब्लम जो है आप लोग के बाइक के लेफ्ट साइड से आ रही है, जो कि मैं आप लोगों को एक बार दिखा देता हूँ अच्छे से क्लियरली। आप लोग देख सकते हो बाइक के नीचे जब जाओगे आप लोग, तो ये साउंड जो है यहाँ से प्रोड्यूस हो रही है। कार्बोरेटर लगा है, कार्बोरेटर बाइक्स में ही होता है बेसिकली। ये कार्बोरेटर के पीछे यहाँ से आपके में साउंड आ रहा है। तो अब ऐसा हो क्यों रहा है मैं आप लोगों को अच्छे से बता दूँ। होता क्या है कि हमारे कार्बोरेटर और जो है एयर फिल्टर, इसके नीचे जो एयर फिल्टर है उसके बीच में एक पाइप होती है जिसको हम लोग कहते हैं होस पाइप, HOSE होस पाइप। तो उसमें होता क्या है कि वो कहीं से लीक हो जाती है या फिर वो अच्छे से जॉइंट नहीं होती है। तो जब एयर जाती है तो वो हल्का सा खुल जाता है, तो अपने आप जो है एयर जब निकलती है तो उसमें से हल्की छोटी सी ब्लास्ट की साउंड आती है। तो होता क्या है कि होस पाइप हमारी ख़राब होती है। तो एक बार जाके आप मैकेनिक को दिखा दो कि होस पाइप ख़राब है, तो वो होस पाइप आपकी चेक कर लेगा। उसके बाद होस पाइप जो है मुश्किल से 100 से 150 रुपये की आप लोग को आराम से अपने शोरूम में ही मिलेगी। बाकी लोकल जो है बहुत कम अवेलेबल होती है, तो लोकल बिल्कुल मत ट्राई करना। सो आई होप आप लोग को ये वीडियो समझ में आ गया होगा। हेल्पफुल लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, और हमारे 535 सब्सक्राइबर जो है कंप्लीट हो चुके हैं, जल्दी से जल्दी 1K करवा दीजिए। तो आज की वीडियो के लिए इतना ही था, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।